अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, सबसे पहले आप मेरा नंबर नोट कर लें 030383463991। बेहतरीन सी दो गाड़ियां आ गई हैं जी, दो गाड़ियां बेहतरीन सी लाहौर वावड़ा टाउन के साथ पीआईए रोड के ऊपर हाकिम चौक के साथ हमारा शोरूम है। यहां पे आप गाड़ियां देख सकते हैं। डाई 800 कोरे 2010 मॉडल 800 सीसी गाड़ी है जी। और ये जी 2006 मॉडल की सेंट्रो जेवी क्लब 2006 मॉडल है और खूबसूरत मैनुअल ट्रांसमिशन में है दोनों। और इसकी छत पिलर, डिक्की और फाइंडर और एक दो दरवाजे इसके जेन्युइन है। मैनुअल ट्रांसमिशन में है, पावर स्टेयरिंग में है, एसी ऑन है, टायर्स बेहतरीन है। इसी तरह इस साइड पे आ जाएं, छत पिलर जेन्युइन है, टायर्स बेहतरीन है, लाइट रिम्स लगे हुए हैं, पावर स्टेयरिंग है, एसी चालू है, एलसीडी लगी हुई है। दोनों गाड़ियां इंशाल्लाह ताला पसंद आएंगी। इसकी जो डिमांड कर रहे हैं 11,25,000 डिमांड है, 5 से 10,000 रुपए की निगोशिएबल है, लंबी चौड़ी निगोशिएबल नहीं है। 11,60,000 रुपए ये सेंट्रो का है जी, हुंडई सेंट्रो का 2006 मॉडल जेवी क्लब, पावर स्टेयरिंग और अल्हम्दुलिल्लाह एसी वगैरह ऑन। 0 मीटर ड्राइव ना होगी जी, पैसे वापस पहले आप टोकन बाद में करें, पहले आप गाड़ी की ड्राइव लें। दोनों गाड़ियां इंशाल्लाह ताला लाहौर वावड़ा टाउन के साथ हमारा पीआईए रोड में ओके व्हील्स के नाम से शोरूम है। यहां पे आप ये गाड़ियां दोनों देख सकते हैं। गाड़ियां आपको पसंद आएंगी, अपना टाइम भी ना वेस्ट करें, थोड़ी बहुत निगोशिएबल है, कमीशन हमारी सेपरेट होती है। आए पहले गाड़ियां विजिट करें, ट्राई श्राई लें, उसके बाद इंशाल्लाह ताला आप डील करें। गाड़ियों का आपको मजा आएगा। अच्छी म्यारी तगड़ी गाड़ियां लेने के लिए हमारे शोरूम के ऊपर ओके व्हील्स के ऊपर आए। जो हमारा फेसबुक पेज, यूट्यूब चैनल और टिकटॉक पेज को फॉलो करके आएगा, उसे हम इंशाल्लाह ताला डिस्काउंट देंगे। दोबारा मेरा नंबर नोट कर लें 030383463991। जज़ाकल्लाह खैर।